अभी दोस्तों यहाँ पर अभी हमारा प्लम्बिंग का काम चालू है। बहुत दिनों बाद साइट पर आए हो, इसलिए आपको वीडियो वगैरह नहीं मिल पा रहे थे, क्योंकि तबीयत खराब होने के कारण साइट पे जाना नहीं हुआ। इसलिए सूरज भाई ने काफ़ी साइड वगैरह कंप्लीट करके दिए थे, लेकिन इन्होंने वीडियो नहीं भेजा, इसलिए आज मुझे खुद आना पड़ा साइट पर। तो यहाँ पर अभी नल फिटिंग का काम चालू है। इलेक्ट्रिक का क्या है बाकी उसका भी है, लेकिन व्यू पॉइंट बेल्ट दबा दिए उन्होंने छपाई में, वो स्प्रिंग से चेक करके निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पर छपाई हो गई है, लेकिन इलेक्ट्रिक का कुछ भी काम नहीं हुआ। स्लैब में पाइप डाल के रखे थे ऑलरेडी, देखिए छपाई में दबा दिए वो। यहाँ पर बाथरूम है नहीं, यहाँ पर बाथरूम आएगा, इस साइड से गीजर और इस साइड से इधर क्या है वॉशिंग मशीन बेसिन। यहाँ पर बेसिंग आएगा और शायद इस साइड से वॉशिंग मशीन। बस ज़्यादा तो कुछ नहीं। अभी झरी काट लेते जल्दी से।